present now. This is the entire screen. Share. Yes. स्क्रीन दिख रही है खुशाली? ओके, नाउ आई एम गोइंग टू शेयर द स्लाइड. ओके, दिस इज द स्लाइड ऑफ टुडेज लेक्चर. ओके, दिस इज द टाइटल स्लाइड. इज टाइटल स्लाइड विजिबल क्लियरली वृशाली? आवाज ठीक है? ओके, नाउ यू कैन स्विच ऑफ योर माइक. Now I am going to start. If any problem comes, just tell me. Okay. Now this is our lecture number 4, solid state physics. इसके आगे एक lecture लेंगे, उसके बाद ये unit almost done हो जाएगा, ठीक है? So this is our lecture number 4, unit number 1, solid state physics, 28 July 2021. Okay. So as per the last lecture is concerned, we have studied certain symmetry elements. Okay, axis of symmetry, center of symmetry. Okay, तो ये सब चीजें पढ़े थे last lecture में. Okay, और plane of symmetry पढ़े थे. And then in latter half portion of last lecture, we have studied symmetry operations. That is very important operation. अगर नई lecture किया है last वाला, YouTube पे जाओ, recall करो उस lecture को, बहुत important lecture है. There are 4 symmetry operations. Very important: translation, rotation, reflection and inversion. Okay, these 4 symmetry operations are very important. Okay, so today we will see the very important concept related to the solid state physics. Okay, basics as well as research point of view, this topic is very important. Okay, so we'll see what are point groups. As per the symmetry operations are concerned, we have studied these 4 types of symmetry operation. Translation. Translation means if suppose lattice point is displaced or from shifted from one point to other point, there will not any change in the crystal environment. Lattice point ke environment mein change nahi hoga. That is called translation. Reflection means agar reflection plane exist karta hai, to ek part ki mirror image agar ek crystal ko ek reflection plane se divide karte hai, to one part will be the mirror image of other part. That I already told you in last lecture. रोटेशन मीन्स एक पर्टिकुलर 360 एंगल के रोटेशन में वो कितनी बार क्रिस्टल रिपीट होता है, ठीक है? अगर 90 एंड 90 के एंगल से रिपीट होगा तो कितनी फोल्ड सिमेट्री होगी? 4 फोल्ड सिमेट्री होती. 180 एंगल से रिपीट होता है तो 2 फोल्ड सिमेट्री. ये मैंने पढ़ा था, 2 फोल्ड, 3 फोल्ड, 4 फोल्ड, 6 फोल्ड सिमेट्री एग्जिस्ट करती है, ठीक है? और इन्वर्शन में, इन्वर्शन सिमेट्री मींस इफ सपोज अ लैटिस पॉइंट एट अ पर्टिकुलर पॉइंट एट अ डिस्टेंस आर फ्रॉम द ओरिजिन, सेम एग्जैक्टली एट द ऑपोजिट साइड देयर विल बी द एग्जिस्टेंस ऑफ अदर लैटिस पॉइंट बट दैट इज एट अ डिस्टेंस माइनस आर. ये भी मैंने अच्छे से समझाया था लास्ट लेक्चर में. ओके, सो सिमेट्री ऑपरेशंस आर बेसिकली 4 टाइप्स: ट्रांसलेशन, रिफ्लेक्शन, रोटेशन एंड इन्वर्शन. बट if we collect these 3 operations except translation, okay, if we collect these operations, reflection, rotation and inversion, so these 3 operations are called point operation because it can happen about a point. Jaise inversion ek particular point ke around hoga, theek hai? Rotation bhi ek rotation axis hoga, ek particular point ke around hoga. रिफ्लेक्शन भी एक रिफ्लेक्शन प्लेन होगा, एक पर्टिकुलर पॉइंट के अराउंड होगा. तो दे दीज 3 सिमेट्री ऑपरेशंस आर कॉल्ड पॉइंट ऑपरेशन एंड द कलेक्शन ऑफ दीज 3 सिमेट्री ऑपरेशन और द कलेक्शन ऑफ दीज 3 सिमेट्री एलिमेंट्स कॉल्ड पॉइंट ग्रुप्स. बहुत इंपॉर्टेंट चीज, कलेक्शन ऑफ सिमेट्री ऑपरेशंस विच व्हेन अप्लाइड अबाउट अ लैटिस पॉइंट लीव्स द लैटिस पॉइंट्स इनवेरिएंट. मीन्स अगर कोई लैटिस पॉइंट पे, इफ सपोज वन लैटिस पॉइंट इज देयर, इफ आई अप्लाई दिस 3 सिमेट्री ऑपरेशंस और इफ देयर इज एग्जिस्टेंस ऑफ दिस 3 सिमेट्री एलिमेंट्स, रिफ्लेक्शन, रोटेशन एंड इन्वर्शन, वो तीनों अप्लाई करने के बाद भी उस पॉइंट का सराउंडिंग चेंज नहीं होता है, उस पॉइंट का एटमोस्फियर चेंज नहीं होता है, उस क्रिस्टल स्ट्रक्चर इनवेरियंट रहता है, तो ऐसे कलेक्शन ऑफ सिमेट्री ऑपरेशंस को क्या बोलेंगे? पॉइंट ग्रुप्स. ओके, वेरी इंपॉर्टेंट, कलेक्शन ऑफ सिमेट्री ऑपरेशन मीन्स दीज 3 सिमेट्री ऑपरेशन, पॉइंट ऑपरेशन. ओके, नॉट ट्रांसलेशन, ट्रांसलेशन को एक्सक्लूड कर दिया.
these collection of these symmetry operations, okay, which when we apply to a lattice point leaves the lattice point invariant, उसके environment में कोई change नहीं होगा, okay, crystal structure invariant रहेगा, so these collection of symmetry operations called point groups, okay. So point groups can be divided into can be represented in form of two dimensional and three dimensional. If suppose these reflection and rotation symmetries exist, so these point groups are called two dimensional because inversion symmetry exists only in 3D crystals. ये बताया था मैंने. In last lecture I already taught you that inversion symmetry exists in three dimensional crystals, not in two dimensional. So पॉइंट ग्रुप्स को अगर 2D में रिप्रेजेंट करना है तो ओनली टू सिमेट्री ऑपरेशंस आर देयर, रिफ्लेक्शन एंड रोटेशन. रिफ्लेक्शन और रोटेशन के कॉम्बिनेशन से टू डायमेंशनल स्पेस ग्रुप पॉइंट ग्रुप्स बनते हैं, और ये तीनों जिसमें तीनों सिमेट्री होती है तो थ्री डायमेंशनल. ओके, सो टू डायमेंशनल पॉइंट ग्रुप्स मतलब रिफ्लेक्शन प्लस रोटेशन. अकेला रिफ्लेक्शन भी हो सकता है, अकेला रोटेशन भी हो सकता है, दोनों का कॉम्बिनेशन हो सकता है. बट इन थ्री डायमेंशनल रोटेशन और इन्वर्शन भी एक एक्स्ट्रा में ऐड होगा. थ्री डायमेंशनल में इन्वर्शन में एक्स्ट्रा में ऐड होगा, इसलिए थ्री डायमेंशनल पॉइंट ग्रुप्स कितने होते हैं, 32. टू डायमेंशनल 10, क्योंकि दो ही सिमेट्री होती है और दो सिमेट्री कॉम्बिनेशन से 10 बनते हैं, तीनों सिमेट्री के कॉम्बिनेशन से 32 बनते हैं, इसलिए टू डायमेंशनल पॉइंट ग्रुप्स कितने होते हैं, 10. थ्री डायमेंशनल पॉइंट ग्रुप्स होते हैं 32, वो देखने वाले हम. सो पॉइंट ग्रुप्स की डेफिनेशन याद रखना है, पॉइंट ग्रुप्स मतलब कलेक्शन ऑफ सिमेट्री ऑपरेशन विच व्हेन अप्लाइड टू अ लैटिस पॉइंट और क्रिस्टल स्ट्रक्चर रिमेंट इनवेरिएंट, डज नॉट चेंज. ओके, सो व्हाई दे आर कॉल्ड पॉइंट ग्रुप्स, बिकॉज ऑल पॉसिबल सिमेट्री एलिमेंट्स मस्ट पास थ्रू अ पॉइंट. एक पर्टिकुलर पॉइंट के ही अराउंड ये सिमेट्री एलिमेंट्स एग्जिस्ट करते हैं. All possible symmetry element must pass through a point. That's why they are called point groups. As far as the two dimensional point groups are concerned, reflection plus rotation symmetry ही रहेगी उसमें, inversion नहीं रहेगा. Reflection plus rotation के combination से जो point group बनेंगे, they are called two dimensional point groups. Reflection, rotation और inversion के combination से जो बनेंगे उन्हें बोलेंगे, we can call them as 3D points group, three dimensional. So we will today we will see what are two dimensional point groups and how can we represent it in the form of notations, what are their notations and what is the meaning of notation for two dimensional point groups, as well as we will see the three dimensional point groups, उनके notations क्या है, symbol के meaning क्या होते हैं और हर symbol का meaning क्या होता है और हर symbol कौन से symmetry elements को represent करता है, ये सब चीजें पढ़ने वाले हैं. okay, तो very important concepts, 2D point groups और 3D point groups. okay, so as per the 2D points groups are concerned, two dimensional point groups are concerned, I already told you there are 10 different types of point groups in two dimensional. There is existence of 10 point groups in two dimensional. Okay, in 2D there are 10 different point groups exist in the crystal. Crystal में किसी ने पूछा crystal में two dimensional point groups कितने होते हैं, 10. Three dimensional 32. Space group कितने होते हैं, 230. Space group next lecture में पढ़ेंगे. ओके, सो टू डायमेंशन में पॉइंट ग्रुप्स, देयर आर 10 डिफरेंट पॉइंट ग्रुप्स एग्जिस्ट इन द क्रिस्टल्स. अब कौन से हैं, अभी 10 के 10 ने एक दो चार मैं बताऊंगा इजी तरीके से डायग्राम के साथ, तो तुम बाकी भी इजीली समझ सकते हो कि बाकी 10 ग्रुप्स कैसे होंगे. ठीक है, सो आई विल जस्ट टेल यू द फोर पॉइंट ग्रुप्स. ओके, देन आई विल टेल यू द टेबल रिलेटेड टू दैट और मीनिंग क्या होता है एक एक लेटर का. सबसे पहला पॉइंट ग्रुप होता है वन. ओके, वन मींस जनरली वन फोल्ड रोटेशन बोलते हैं, लेकिन वन फोल्ड रोटेशन वैसे हम रिप्रेजेंट नहीं करते हैं, क्योंकि वन फोल्ड रोटेशन मतलब क्या होता है, 360. ऑब्वियसली कोई भी क्रिस्टल को 360 से रोटेट करेंगे वैसा ही दिखेगा. ठीक है, दैट मे बी कॉल्ड एज अ वन फोल्ड रोटेशन, लेकिन उसको हम बोलते नहीं है कि सिमेट्री है करके, बिकॉज क्योंकि उसका एक बॉल है. ठीक है, बॉल में तो सिमेट्री रहेगी, तुम कितने भी एंगल से रोटेट करो, लेकिन अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है टेढ़ा मेढ़ा, उसको 360 डिग्री से रोटेट करोगे वैसा ही सेम दिखेगा. ठीक है, सो दैट इज नॉट अ इंपॉर्टेंट रोटेशन सिमेट्री. ओके, तो वन अगर सिंबल रहा तो फॉर एग्जाम्पल जैसे यहां पे है, दिस इज द सर्कल एंड दिस इज द डॉट. ओके,
सो यहां कोई रिफ्लेक्शन सिमेट्री है क्या? नहीं। अगर मैं यहां से काटता हूं, यहां पे प्लेन एग्जिस्ट है, दोनों सेम हाफ में डिवाइड होगा क्या? नहीं, क्योंकि यहां डॉट है, एक ही डॉट है। ओके, ओनली वन डॉट इज देयर एंड देयर इज अ वन सर्कल, दिस इज द टू डायमेंशनल फिगर, देयर इज ओनली वन डॉट। ओके, अगर इसको इसी तरीके से मैं इसको 360 डिग्री से रोटेट करूंगा तो ये डॉट फिर से वहां पे आएगा, इसलिए सिंबल मैंने वन दिया है इसको। ओके, तो यहां पे भी रोटेशन सिमेट्री उतनी एग्जिस्ट नहीं करती है क्योंकि वन फोल्ड रोटेशन को हम मानते नहीं है, ठीक है। तो ये जो सिंबल है, ये जो सिंबल है, लेटर जो है वन, इसका मतलब ना इसमें रिफ्लेक्शन सिमेट्री है ना इसमें रोटेशन सिमेट्री है। क्यों रिफ्लेक्शन सिमेट्री क्यों नहीं है? कोई भी प्लेन यहां ड्रॉ करो, कभी ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड होगा क्या? नहीं, क्योंकि एक साइड में डॉट है। इसको मैं अगर यहां से ऐसे काटता हूं, इफ सपोज जस्ट लुक एट माई नाउस एरो, इफ आई ड्रॉ अ प्लेन हियर तो भी दो इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं होगा। यहां ड्रॉ करता हूं फिर भी नहीं होगा, वर्टिकल करता हूं फिर भी नहीं होगा, बिकॉज देयर इज वन नॉन इक्विवेलेंट डॉट इज देयर, दैट्स व्हाई। ओके, सो हियर नो रिफ्लेक्शन सिमेट्री, ओके, एज वेल एज नो रोटेशन सिमेट्री। तो यहां पे सिमेट्री एलिमेंट्स एग्जिस्ट ही नहीं करता, इसलिए सिंबल वन से हम इसको डिनोट करेंगे। ओके, नो सिमेट्री एलिमेंट्स दिए, वन इसलिए बोला है क्योंकि इसको 360 डिग्री से रोटेट करोगे तो फिर से सेम ही दिखेगा, इसलिए हम उसको वन से डिनोट करते हैं। लेकिन वो प्रॉपर रोटेशन नहीं है, प्रॉपर रोटेशन सिमेट्री नहीं है इसमें, और रिफ्लेक्शन तो है ही नहीं। कोई प्लेन दिख रहा है क्या यहाँ पे? नहीं, तो रिफ्लेक्शन सिमेट्री भी इसमें नहीं है। तो ये वन जो पॉइंट ग्रुप है, देयर इज नो सिमेट्री एलिमेंट। और इसी पॉइंट ग्रुप को ऐसे भी डिनोट करते हैं, ऐसा भी शेप से दिखाते हैं, इस शेप से भी दिखाते हैं, दो नॉचेस आर देयर। ओके, वन नॉच इज स्मॉल एंड वन नॉच इज बिगर। अब इसको तुम दो इक्वल पार्ट में डिवाइड ही नहीं कर सकते, मतलब रिफ्लेक्शन सिमेट्री नहीं। अगर मैं यहां से काटा फिर भी दो इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं होगा, बिकॉज दिस नॉच इज स्मॉलर। इफ सपोज दे ये दोनों नॉच इक्वल होते तो हम इक्वल पार्ट में इसको डिवाइड कर सकते थे, ठीक है। तो अगर मैं यहां से प्लेन ड्रॉ करता हूं फिर भी ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं होगा, यहां से प्लेन ड्रॉ करता हूं फिर भी ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं होगा, यहां से तुम कहीं से भी प्लेन ड्रॉ करो, कहीं से भी मिरर प्लेन लगाओ, ये इसको मिरर इमेजेस में तुम डिवाइड नहीं कर सकते, इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं कर सकते। इसका मीन्स इस जो शेप में, ये जो शेप है पॉइंट ग्रुप का, इसमें रिफ्लेक्शन सिमेट्री एग्जिस्ट नहीं करती है। एज वेल एज इसको कितने भी एंगल से घुमाओ तुम, 90 डिग्री सेम दिखेगा क्या? नहीं। 180 से घुमाओ सेम दिखेगा क्या? नहीं। 180 से घुमाओगे तो ये पार्ट नीचे आ जाएगा और ये पार्ट ऊपर चले जाएगा, सेम दिखेगा क्या? नहीं। सेम अपीयरेंस, ओके, सेम अपीयरेंस विल नॉट बी रिपीटेड एट एनी एंगल। बस अगर 360 से घुमाओगे तो जैसा है वैसे ही दिखेगा, इसलिए वन सिंबल से डिनोट किया है। मतलब देयर इज नो रिफ्लेक्शन सिमेट्री एंड नो रोटेशन सिमेट्री, सो दिस पॉइंट ग्रुप हैज नो सिमेट्री एलिमेंट्स। सो जिस पॉइंट ग्रुप को सिमेट्री एलिमेंट्स नहीं होते उसको डिनोट करते हैं वन से, याद रखना, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट ग्रुप टू डायमेंशन में, द फर्स्ट पॉइंट ग्रुप इन टू डायमेंशन इज वन। वन मीनिंग ऑफ वन इज वन फोल्ड रोटेशन, बट वन फोल्ड रोटेशन इज नॉट प्रॉपर रोटेशन, दैट्स वाई दिस पॉइंट ग्रुप हैज नो सिमेट्री एलिमेंट्स, नो रिफ्लेक्शन सिमेट्री एंड नो रोटेशन सिमेट्री। और इन्वर्शन तो होता ही नहीं है, टू डायमेंशन में इन्वर्शन सिमेट्री एग्जिस्ट नहीं करती है। तो हम सिर्फ यहां रोटेशन और रिफ्लेक्शन की ही बात करेंगे, ठीक है, टू डायमेंशनल में। ये तो हो गया पहला पॉइंट ग्रुप। अब सेकेंड पॉइंट ग्रुप, ओके, सेकेंड पॉइंट ग्रुप वन एम बोलते हैं इसको। जैसे ही एम आ गया मतलब एम को बोलते हैं मिरर प्लेन, मतलब मिरर आ गया, मतलब मिरर प्लेन आ गया, मतलब रिफ्लेक्शन आ गया, समझ लेना। अगर पॉइंट ग्रुप के नोटेशन में एम आया तो If there is a M, letter M in the notation of point group, then you can understand that M means mirror plane, or mirror plane मतलब होता है reflection. तो M आया मतलब reflection symmetry exist करती है, M नहीं है मतलब reflection symmetry exist नहीं करती है, okay? So notation में अगर M आया तो reflection symmetry. अब वन मतलब वन fold rotation, ये पता है हमको, वो proper rotation नहीं है। और यहां पर जो main thing है M, M means mirror plane exist करता है, और जहां पे भी mirror plane exist करेगा, crystal को हम दो equal parts में divide कर सकते हैं। तो कैसे दिखता है इसका point group? Just see that this is the point group 1M, ये shape से represent करते हैं। तो देखो यहां dot है और यहां equivalent dot है, और ये जो line है इसको बोलते हैं mirror plane। तो ये plane है, तो इसका बता, यहां पे अगर plane रखते हो, यहां पे mirror रखते हो line पे, तो इसका reflection बराबर यहां पे दिखेगा। So, इसका मतलब यहां दो डॉट्स है, इक्वेलेंट पोजिशन है,
इस डॉट का रिफ्लेक्शन यहां दिखेगा अगर बीच में तुम मिरर रखते हो तो. अलोंग दिस लाइन इफ यू पुट द मिरर यू कैन सी द रिफ्लेक्शन ऑफ दिस डॉट जस्ट अबाउ दैट. इट मीन्स दैट मिरर प्लेन एग्जिस्ट इन द शेप. इन दिस शेप इन दिस पॉइंट ग्रुप मिरर प्लेन एग्जिस्ट. M means mirror plane. It means if mirror plane is exist in the point group, it means that reflection symmetry is exist. Rotation symmetry? नहीं. One fold rotation है. Rotation symmetry exist नहीं करती क्योंकि अगर तुम इसको 180 degree से rotate करते हो तो ये जो dot है ये यहाँ पर आ जाएगा और ये dot यहाँ चले जाएगा ऊपर की तरफ. It means इसको 180 degree से rotate करोगे फिर भी same appearance मिलेगा क्या? नहीं. इसको 360 degree से rotate करना पड़ेगा इसलिए यहाँ 1 बोला है. One means one fold rotation 360 degree. Okay, that is not a proper rotation. It means that this point group contains only reflection symmetry. M means mirror plane. ये वाला yellow line, that is mirror plane. एक ही mirror plane exist करता है यहाँ पर. One is mirror plane and the reflection of this dot would be this dot. That's why एक ही reflection symmetry है इसमें M. इसलिए एक ही mirror plane है. इसको दूसरे शेप में ऐसे डिनोट करते और में इस तरीके से देखो ऐसे. अब इसका मीनिंग क्या? एक ही नॉच है इसमें, एक ही नॉच है. ओके, अब इस नॉच को तुम 180 डिग्री से घुमाओगे तो ये नॉच इधर आ जाएगा. तो रोटेशन एग्जिस्ट करता है क्या? नहीं. 360 से घुमाओगे तो जैसा है वैसे होगा इसलिए 1. 360 से घुमाओगे जैसा है वैसा ही अपियर होगा इसलिए 1. 1 इज वन फोल्ड रोटेशन, दैट इज नॉट प्रॉपर रोटेशन फॉर 360 डिग्री. बट एम, अब यहां पर मिरर प्लेन कैसे तुम कर सकते हो? इमेजिन, जस्ट इमेजिन करो ये है एक सर्कल और जिसमें नॉच है. अगर इसको बीच में से काट दिया ऐसे, तो बीच में से अगर ऐसे एक बार काटोगे या फिर यहां पे एक लाइन ड्रॉ करोगे बीच में तो ये इक्वल पार्ट में डिवाइड होगा. मतलब एक ही बार ऐसे लाइन ड्रॉ करोगे तो इक्वल पार्ट में डिवाइड होगा क्या? नहीं. एक वर्टिकल लाइन यहां से काटोगे वर्टिकली इसको तो एक इक्वल पार्ट में डिवाइड होगा. इट मीन्स दैट देयर शुड बी द एग्जिस्टेंस ऑफ वन वर्टिकल प्लेन विच कैन डिवाइड दिस शेप इनटू टू इक्वल पार्ट्स. बोथ आर मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर. दैट्स व्हाई इट हैज वन मिरर सिमेट्री. इट मीन्स इट हैज वन मिरर प्लेन. इट मीन्स दैट इट हैज रिफ्लेक्शन सिमेट्री. वेरी इजी. ए शेप में दिखाओ या ए शेप में दिखाओ, दोनों का मीनिंग सेम है. इस शेप में क्या है? इस डॉट का रिफ्लेक्शन यहां आएगा, यहां पे एक मिरर प्लेन. तो ये शेप ज्यादा ऑथेंटिकेट दिखता है हमको विजिबिलिटी में, लेकिन ये शेप भी ऑथेंटिकेट है. अगर एक प्लेन ऐसे ड्रॉ करते हो यहां से सेंटर से ऐसे नॉच के बीच में से तो ये दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड होगा. इट मींस देयर शुड बी द एग्जिस्टेंस ऑफ वन प्लेन, वन वर्टिकल प्लेन विच कैन डिवाइड दिस शेप इंटू टू इक्वल पार्ट. सो दिस पॉइंट ग्रुप इज कॉल्ड वन एम, मतलब वन मिरर प्लेन इज देयर ये वाला. और यहां पे अगर मैंने वर्टिकली काटा तो यहां पे वन मिरर प्लेन हो जाएगा. ओके, सो इट मींस दैट एम मींस मिरर प्लेन मींस रिफ्लेक्शन सिमेट्री. सो रिफ्लेक्शन सिमेट्री होगी इस पॉइंट ग्रुप में. तो किसी ने बोला 1m मतलब क्या? 1 मतलब वन फोल्ड रोटेशन, 360 डिग्री रोटेशन, दैट इज नॉट प्रॉपर रोटेशन. एम मींस मिरर प्लेन एग्जिस्ट करता है इस पॉइंट ग्रुप में, मतलब रिफ्लेक्शन सिमेट्री एग्जिस्ट करती है. मिरर प्लेन एग्जिस्ट करेगा मतलब रिफ्लेक्शन आएगा. जैसे ये इसको मिरर प्लेन तो यहां के डॉट का रिफ्लेक्शन ऊपर आएगा. ओके, सो दिस इज द सेकेंड पॉइंट ग्रुप, दैट इज 1m. ओके, सो दिस पॉइंट ग्रुप हैज रिफ्लेक्शन सिमेट्री. बता दिया मैंने, दिस पॉइंट ग्रुप हैज रिफ्लेक्शन सिमेट्री. नाउ थर्ड वन इज ओनली 2, लेटर 2 ही दिख रहा है इसमें. कोई m दिख रहा है क्या? नहीं. अगर तुम देखते हो थर्ड पॉइंट ग्रुप में ओनली यू कैन सी 2 लेटर इज देयर, बट नो मी m. m नहीं है मतलब इसमें रिफ्लेक्शन सिमेट्री नहीं है. और 2 दिख रहा है मतलब रोटेशन है. 2 मींस 2 फोल्ड रोटेशन. मतलब 2 फोल्ड रोटेशन मतलब उसको अगर मैं 180 डिग्री से रोटेट करूंगा तो अपियर होगा, फिर 180 डिग्री से अपियर होगा. मतलब 360 डिग्री में दो बार रोटेट करने से सेम अपीयरेंस रिपीट होगा, दैट इज कॉल्ड 2 फोल्ड रोटेशन. और इस पॉइंट ग्रुप में नाउ यू कैन सी दैट द सिंबल 2 और द लेटर 2 रिप्रेजेंट ओनली 2 फोल्ड रोटेशन. एम वगैरह नहीं है इसमें. एम इज नॉट देयर. M is not there means reflection symmetry doesn't exist in this point group. Only rotation symmetry is exist. तो कैसे दिखता है? इस तरीके से देखो. या कोई प्लेन है क्या? नहीं. या कोई लाइन ड्रॉ है क्या? नहीं. मिरर प्लेन इज नॉट देयर. ओनली 2 डॉट्स आर देयर. 1 डॉट इज हियर एंड 1 डॉट इज हियर. इफ सपोज आई रोटेट दिस एज 180 डिग्री तो ये डॉट इधर चला जाएगा और ये डॉट इधर आ जाएगा. समझ में आया? सो 180 डिग्री से इस सर्कल को रोटेट करूंगा अलॉन्ग द माउस. सपोज करो मैं यहां से रोटेट करना शुरू किया 180 डिग्री से रोटेट किया. So, ये डॉट यहां चला जाएगा, ये डॉट यहां चला जाएगा. सेम दिखेगा फिगर. फिगर चेंज होने वाला है क्या? नहीं. फिगर विल बी लुक्ड सेम. ओके,
तो फिगर विल लुक लाइक अ सेम अरेंजमेंट. ओके, ये दो डॉट है, जस्ट इसको मैंने यहां से रोटेट किया 180 डिग्री से, तो सेम अपीयरेंस दिखा. फिर 180 डिग्री से गया तो सेम अपीयरेंस, मतलब 360 डिग्री रोटेशन में दो बार ये क्रिस्टल अपीयरेंस सेम दिखेगा, दैट इज कॉल्ड टू फोल्ड रोटेशन. सो टू फोल्ड एक्सिस इज देयर, टू फोल्ड रोटेशन एक्सिस इज देयर, टू मीन्स टू फोल्ड. तो ऐसा पॉइंट ग्रुप, अगर पॉइंट ग्रुप को दो सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं टू से, इट मीन्स दैट इट पजेस टू फोल्ड रोटेशन सिमेट्री, नॉट अ रिफ्लेक्शन. एम नहीं है इसलिए रिफ्लेक्शन सिमेट्री नहीं. और मैं इसको इस तरीके से भी दिखाते हैं, ठीक है, और मैं इसको इस तरीके से दिखाते हैं कैसे. अब इसको रोटेट करो, इसको अगर मान लो तुम रिफ्लेक्शन एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है, अगर इस शेप में अगर तुमको देखना है तो कैसे भी काट के देखो, दो इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं होगा. ये यहां से काटोगे तो भी दो इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं होगा, यहां से भी काटोगे तो भी दो इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं होगा, क्योंकि ये नॉचेस देखो, ये नॉच स्मॉल है, ये नॉच बड़ा है, ये नॉच स्मॉल है, नॉच बड़ा है, अल्टरनेटली. इसलिए देयर इज नो एग्जिस्टेंस ऑफ रिफ्लेक्शन सिमेट्री. बट इसको रोटेट करो तुम, तो रोटेट करोगे, ये देखो दोनों पार्ट इक्वल दिख रहे हैं, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट इक्वल है. इसको 180 डिग्री से रोटेट करो तो ये पार्ट इधर चला जाएगा, ये पार्ट इधर चला जाएगा, और ये एकदम सेम दिखेगा 180 डिग्री से रोटेट करने के बाद, सेम दिखेगा. फिर 180 डिग्री से रोटेट करो तो सेम अपीयरेंस होगा, मतलब 360 डिग्री रोटेशन में दो बार सेम अपीयरेंस होगा. सो दिस पॉइंट ग्रुप टू हैज रोटेशन सिमेट्री, एंड कौन सी रोटेशन सिमेट्री है, टू फोल्ड एक्सिस, टू फोल्ड रोटेशन सिमेट्री. टू मीन्स टू फोल्ड रोटेशन सिमेट्री इज देयर, टू फोल्ड रोटेशन सिमेट्री मीन्स एंगल इज 180 डिग्री, थ्री फोल्ड रोटेशन सिमेट्री मीन्स एंगल इज 120 डिग्री, फोर फोल्ड रोटेशन सिमेट्री मीन्स एंगल इज 90 डिग्री, एंड सिक्स फोल्ड रोटेशन सिमेट्री मीन्स एंगल इज 60 डिग्री. ये सब याद रखना है, ये मैंने बताया था लास्ट लेक्चर में. सो पॉइंट ग्रुप टू का मीनिंग क्या होता है, टू फोल्ड एक्सिस, टू फोल्ड रोटेशन एक्सिस इज देयर, टू फोल्ड रोटेशन इज देयर, नो रिफ्लेक्शन, एम ही नहीं है. अब ये चौथा पॉइंट ग्रुप देखो, ओके, दिस पॉइंट ग्रुप हैज रोटेशन सिमेट्री, ये बता दिया. चौथा पॉइंट ग्रुप देखो 2mm. अब इसका मीनिंग क्या हो गया, वेरी इजी, अभी मैंने जो तुमको मीनिंग समझा रहा हूं ये सिंबल देख के ही तुम बता सकते हो, ये नोटेशन देख के ही बता सकते हो कि 2 का मीनिंग क्या है, m का मीनिंग क्या है और m का मीनिंग क्या है. 2 मींस रोटेशन, टू फोल्ड रोटेशन, m मींस मिरर प्लेन, अगेन m मींस मिरर प्लेन. सो देयर इज द एग्जिस्टेंस ऑफ टू मिरर प्लेन्स, वन इज वर्टिकल एंड वन इज हॉरिजॉन्टल, वन इज पैरेलल टू द रोटेशन एक्सिस, वन इज परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस. तो कैसे दिखेगा इसका सिंबल पॉइंट ग्रुप्स का, ये देखो इस तरीके से. ओके, टू फोल्ड रोटेशन मतलब इस फिगर को अगर तुम 180 डिग्री से रोटेट करोगे तो सेम दिखेगा, ये दो पॉइंट इधर आ जाएंगे, ये दो पॉइंट इधर आ जाएंगे. ओके, सो 2mm, दो मिरर प्लेन, एक वर्टिकल मिरर प्लेन इस तरीके से, एक हॉरिजॉन्टल मिरर प्लेन इस तरीके से. सो वन इज वर्टिकल, वन इज हॉरिजॉन्टल, तो वन मिरर, टू मिरर प्लेन्स आर देयर, मतलब दो रिफ्लेक्शन सिमेट्री में दो मिरर प्लेन्स है, दो रिफ्लेक्शन, टू रिफ्लेक्शन प्लेन्स आर देयर. सो दिस पॉइंट ग्रुप कंसिस्ट ऑफ कॉम्बिनेशन ऑफ रोटेशन एज वेल एज रिफ्लेक्शन. टू मीन्स टू फोल्ड रोटेशन, एम मीन्स मिरर प्लेन, एंड एम मीन्स अनादर मिरर प्लेन, टू मिरर प्लेन. वन मिरर प्लेन इज हॉरिजॉन्टल, वन मिरर प्लेन इज वर्टिकल. ओके, अगर मैं इसको ऐसा घुमाता हूं सर्कल को इस तरीके से, एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहा हूं इस सर्कल को, तो रोटेशन एक्सिस कौन सा हो गया, ये वाला येलो लाइन. सो दिस इज ऑल्सो मिरर प्लेन, इट मीन्स इफ आई रोटेट दिस सर्कल इन दिस वे, सो इट रोटेट अलोंग दिस एक्सिस, एंड दिस एक्सिस और दिस प्लेन इज ऑल्सो वर्टिकल, रोटेशन इज ऑल्सो अलोंग द वर्टिकल. So this plane is parallel to the rotation axis and this plane is perpendicular to the rotation axis. अगर मैं इस सर्कल को ऐसे ऐसे घुमाता हूँ, ऐसे घुमाता हूँ, ऐसे घुमाता हूँ, तो along the vertical axis घुमा रहा हूँ, along the vertical axis घुमा रहा हूँ, मतलब ये भी vertical line है, ये vertical plane है, तो this is parallel, parallel to the rotation axis, but this is perpendicular to the rotation. तो एक mirror plane क्या है, parallel to the rotation axis, this one. वन मिरर प्लेन क्या है, परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस. और रोटेट कैसे कर रहा हूं, इसके वर्टिकली रोटेट कर रहा हूं इसको इस तरीके से. ओके, सो टू मींस टू फोल्ड रोटेशन, एम मींस वन मिरर प्लेन दैट इज हॉरिजॉन्टल, एंड अगर अनादर एम मींस वन वर्टिकल रोटेशन, सॉरी, वन वर्टिकल रोटेशन प्लेन, वन हॉरिजॉन्टल रोटेशन प्लेन, एंड टू मींस टू फोल्ड रोटेशन. इसी फिगर को हम ऐसे भी डिनोट करते हैं इस तरीके से. इसको अगर तुम 180 डिग्री से रोटेट करोगे तो सेम दिखेगा, ओके, लेकिन इसको अगर, इस नॉचेस को अगर तुम कितने दो रिफ्लेक्शन में डिवाइड कर सकते हैं, जैसे मैं यहां से ऐसे कर, ये देखो दोनों नॉचेस इक्वल है,
अगर मैं यहां से हॉरिजॉन्टली इसको काटता हूं तो इक्वल पार्ट, वर्टिकली भी काटता हूं तो इक्वल पार्ट, मतलब दो प्लेन यहां पे एग्जिस्ट करते हैं। इसको इस फिगर को मैं बताऊं ऐसे काटता हूं, हॉरिजॉन्टली एक प्लेन ड्रॉ एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड होगा, उसको अगर वर्टिकली लाइन ड्रॉ करता हूं तो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड होगा। इट मीन्स दैट इट हैज टू रिफ्लेक्शन प्लेन्स, इट मीन्स दैट 2 mm मीन्स दो रिफ्लेक्शन प्लेन, फर्स्ट रिफ्लेक्शन प्लेन सेकेंड रिफ्लेक्शन प्लेन, हॉरिजॉन्टल सॉरी वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल, एंड टू मीन्स टू फोल्ड रोटेशन। सो दिस पॉइंट ग्रुप, द इस पॉइंट ग्रुप का मीनिंग क्या हुआ, टू मीन्स टू फोल्ड एक्सिस मतलब टू फोल्ड रोटेशन, एंगल मीन्स 180 डिग्री, ओके 180 डिग्री से रोटेट करूंगा तो ये सेम फिगर, इसको भी 180 डिग्री से ये पोर्शन इधर चला जाएगा, ये पोर्शन इधर चला जाएगा, सेम अपीयरेंस होगा इसका, ओके। सो टू मीन्स टू फोल्ड एक्सिस, टू फोल्ड रोटेशन, एम मीन्स मिरर प्लेन पैरेलल टू द रोटेशन एक्सिस, ये वाला वर्टिकल मिरर प्लेन, एंड सेकेंड एम मीन्स मिरर प्लेन परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस, दिस परपेंडिकुलर। सो ये पॉइंट ग्रुप का मीनिंग क्या हुआ, 2 mm रोटेशन एंड रिफ्लेक्शन इज देयर, 2 मीन्स रोटेशन एक्सिस, m मीन्स मिरर प्लेन्स, दो मिरर प्लेन्स एग्जिस्ट करते हैं। तो इस तरीके से पॉइंट ग्रुप के नोटेशन से हम पता कर सकते हैं कि कौन सा रोटेशन हो रहा है और कौन से और कितने मिरर प्लेन्स प्रेजेंट है, तो रिफ्लेक्शन सिमेट्री में कितने रिफ्लेक्शन प्लेन्स है और रोटेशन में कितने फोल्ड रोटेशन हो रहा है। तो ये चार मैंने डिटेल में बताया, बाकी मैं टेबल में बता रहा हूं। ये देखो टेबल, ओके जस्ट सी द टेबल ऑफ 2D पॉइंट ग्रुप्स, वेरी इजी। वन का मीनिंग मींस आई ऑलरेडी टोल्ड द मीनिंग ऑफ वन एम, वन फोल्ड रोटेशन अलॉन्ग विद द मिरर प्लेन, टू फोल्ड रोटेशन, टू मिरर प्लेन्स, वन इज पैरेलल वन इज परपेंडिकुलर, थ्री मींस थ्री फोल्ड रोटेशन, मतलब दैट शेप यू रोटेट थ्रू 120 डिग्री तो हर 120 डिग्री पे सेम अपीयरेंस होगा, दैट इज थ्री फोल्ड रोटेशन। ऑलरेडी आई टोल्ड यू ड्यूरिंग द सिमेट्री ऑपरेशन, थ्री एम मीन्स थ्री फोल्ड रोटेशन एंड वन मिरर प्लेन्स, रिफ्लेक्शन एंड रोटेशन बोथ आर देयर, ओके थ्री मीन्स थ्री फोल्ड रोटेशन, एम मीन्स वन मिरर प्लेन, फोर मीन्स फोर फोल्ड रोटेशन, 4 mm मीन्स फोर फोल्ड रोटेशन, वन मिरर प्लेन अनादर मिरर प्लेन, टू मिरर प्लेन, वन इज पैरेलल वन इज परपेंडिकुलर, एंड फोर मीन्स फोर फोल्ड रोटेशन, मीन्स इफ यू रोटेट दिस शेप थ्रू 90 डिग्री इट विल रिपीट 90 90 90 90, हो गया 360। तो चार बार रोटेट करने से वो सेम अपीयरेंस आएगा, वो बताया था मैंने लास्ट लेक्चर में रोटेशन का। सिक्स मीन्स सिक्स फोल्ड सिमेट्री, ओके एम है क्या यहाँ पे, नहीं, सो ओनली रोटेशन सिमेट्री इज देयर, बट 6 mm मीन्स रोटेशन प्लस रिफ्लेक्शन, 6 मीन्स सिक्स फोल्ड सिमेट्री, m मीन्स फर्स्ट मिरर प्लेन एंड अनादर m मीन्स सेकेंड मिरर प्लेन, वन इज पैरेलल अदर इज परपेंडिकुलर। तो इस तरीके से ये 10 पॉइंट ग्रुप्स होते हैं और 10 पॉइंट ग्रुप्स में लेटर का एक स्पेसिफिक मीनिंग होता है और नंबर का एक स्पेसिफिक, नंबर इज रिलेटेड टू द रोटेशन सिमेट्री एंड m इज रिलेटेड टू द रिफ्लेक्शन सिमेट्री, m मीन्स मिरर प्लेन, ओके मिरर प्लेन मीन्स रिफ्लेक्शन प्लेन। तो इस तरीके से रोटेशन और रिफ्लेक्शन के कॉम्बिनेशन से ये 10 पॉइंट ग्रुप्स बनते हैं टू डायमेंशनल में। अब थ्री डायमेंशन की जब बात करेंगे तो रोटेशन रिफ्लेक्शन और अब इन्वर्शन भी आ गया। इन्वर्शन तो अभी तुमको पता है रोटेशन को कैसे डिनोट करते हैं, नंबर से, ओके नाउ यू केम टू नो दैट रोटेशन, ओके रोटेशन सिमेट्री कैन बी डिनोटेड बाय द नंबर्स 1 2 3 4 6, 5 की नहीं, 5 फोल्ड एग्जिस्ट नहीं करती, ओके एंड रिफ्लेक्शन सिमेट्री कैन बी डिनोटेड बाय m, लेटर m मींस मिरर प्लेन मींस रिफ्लेक्शन प्लेन। अब इन्वर्शन को कैसे डोनेट करेंगे, अभी इन्वर्शन को कैसे डिनोट करेंगे, सो इन्वर्शन सिमेट्री, थ्री डायमेंशनल की बात कर रहा हूं, टू डायमेंशनल में रोटेशन और रिफ्लेक्शन के कॉम्बिनेशन से ये 10 पॉइंट ग्रुप्स बनते हैं, ये बता दिया। अब थ्री डायमेंशन में कितने कॉम्बिनेशंस बनते हैं, 32 कॉम्बिनेशंस आर देयर फॉर थ्री डायमेंशनल पॉइंट ग्रुप्स। सो हाउ कैन वी डिनोट द रिफ्लेक्शन, यू नो दैट m, रोटेशन यू नो दैट द नंबर्स 1 2 3, बट फॉर इन्वर्शन यू हैव टू नोट द इन्वर्शन सिमेट्री बाय बार से नोट करते। तो कैसे, ये देखो अभी नोटेशन बता रहा हूं, ओके सो नोटेशंस स्प्रे पॉइंट ग्रुप नोटेशन, जो अभी तक हमने नोटेशन देखे m देखा 1 2 3 देखा m देखा, तो दिस नोटेशंस आर कॉल्ड हर्मन मॉगियन सिंबल्स। तो ये जो स्पेस पॉइंट ग्रुप्स को हम जो डिनोट कर रहे हैं नोटेशन से, जो डिनोट कर रहे हैं हम लेटर से नंबर से, उसको बोलते हैं हर्मन मॉगियन सिंबल्स। ये इंटरनेशनल सिंबल है एंड दे आर वैलिड थ्रू आउट द वर्ल्ड।
So these are called international notations of point groups. International notations of point groups called Hermann Mogollon symbols, और ये worldwide acceptable हैं और they are modern symbols of point groups. और पुराने symbols जो है उनको बोलते हैं Schoenflies notation, वो भी बताऊंगा. पुराने symbols से उतना लेना देना नहीं है, फिर भी मैं पुराने सिंबल्स भी बताऊंगा जो ट्रेडिशनली पहले पॉइंट ग्रुप्स को डिनोट करते थे उनको बोलते थे Schoenflies नोटेशन. और ये जो मॉडर्न नोटेशन जो मैंने बताया 1 m, ये सब मॉडर्न नोटेशंस हैं. दीज मॉडर्न नोटेशंस ऑफ पॉइंट ग्रुप्स कॉल्ड Hermann Mogollon सिंबल. तो Hermann Mogollon सिंबल्स के हिसाब से नंबर्स 1, 2, 3 क्या होता है? एक्सिस ऑफ रोटेशन. नंबर्स 1, 2, 3 रिप्रेजेंट एक्सिस ऑफ रोटेशन, बताया मैंने पहले ही, रोटेशन एक्सिस. लेटर M रिप्रेजेंट मिरर प्लेन, MM रिप्रेजेंट पैरेलल मिरर प्लेन्स. अगर थ्री डायमेंशनल की बात करें तो ये थ्री डायमेंशनल में नोटेशन की बात कर रहा हूं, टू डायमेंशनल में भी सेम थे, अब थ्री डायमेंशन की बात कर रहा हूं नोटेशन की. टू डायमेंशन के भी नोटेशन हमने Hermann Mogollon सिंबल्स के ही अकॉर्डिंग दिए थे. नंबर्स 1, 2, 3 मीन्स एक्सिस ऑफ रोटेशन, रोटेशन एक्सिस. 1 मीन्स 1 fold, 2 fold, 3 fold, 5 fold, 6 fold. लेटर M रिप्रेजेंट मिरर प्लेन मीन्स रिफ्लेक्शन प्लेन. डबल M रिप्रेजेंट पैरेलल मिरर, वेयर दिस बोथ मिरर प्लेन्स आर पैरेलल टू इच अदर. बार, अगर बार आया किसी लेटर के ऊपर तो इन्वर्शन सिमेट्री. अगर स्लैश आया, स्लैश किसी लेटर के बाद स्लैश आया और फिर M आया तो मिरर प्लेन नॉर्मल टू द रोटेशन एक्सिस. स्लैश आया तो मिरर प्लेन नॉर्मल टू द रोटेशन. तो ये चीजें याद रखनी है. दीज आर दी Hermann Mogollon सिंबल्स और ये ही है इंटरनेशनल सिंबल्स टू डिनोट द स्पेस, टू डिनोट द पॉइंट ग्रुप्स. इंटरनेशनली एक्सेप्टेड सिंबल्स ऑफ पॉइंट ग्रुप्स Hermann Mogollon सिंबल्स. उसमें लेटर का मीनिंग होता है एक्सिस ऑफ रोटेशन, एम का मीनिंग मिरर प्लेन, डबल एम का मीनिंग पैरेलल मिरर प्लेन्स, बार का मीनिंग इन्वर्शन, स्लैश एम का मीनिंग होता है मिरर प्लेन नॉर्मल टू द रोटेशन एक्सिस. तो ये हो गया Hermann Mogollon सिंबल. और एक नोटेशन सिस्टम जो पुराने काल में यूज होता था ट्रेडिशनली, ओके, ट्रेडिशनल नोटेशन सिस्टम इज कॉल्ड Schoenflies नोटेशंस. ओके, ये Schoenflies नोटेशन अभी भी केमिस्ट्री में यूज होता है. ओके, केमिस्ट्री में जब लोग पढ़ते हैं पॉइंट ग्रुप्स और क्रिस्टल या वाटर मॉलिक्यूल को कितने सिमेट्री होते हैं ये सब जब पढ़ते हैं तो वो जनरली ये वाले यूज नहीं करते हैं, वो जनरली Schoenflies नोटेशन यूज करते हैं. और ये Schoenflies नोटेशन बहुत पुराने हैं, ट्रेडिशनल नोटेशंस हैं. ओके, तो ट्रेडिशनल नोटेशन के हिसाब से कौन कौन से लेटर यूज करते हैं हम, ये देखो Schoenflies सिंबल में सी का मीनिंग क्या, देखो यहां पे रोटेशन का मीनिंग हम नंबर से देते हैं. Hermann Mogollon सिंबल में रोटेशन मतलब 1, 2, 3, लेकिन Schoenflies नोटेशन में रोटेशन मतलब सी. सी लेटर मतलब अगर सिर्फ रोटेशन सिमेट्री, और एन मतलब एन फोल्ड रोटेशन. वन, ये सी वन रहा तो वन फोल्ड रोटेशन, सी टू रहा तो टू फोल्ड रोटेशन. सो लेटर सी का मीनिंग होता है सिंगल एन फोल्ड रोटेशन. सी सबस्क्रिप्ट एन मीन्स सिंगल एन फोल्ड रोटेशन, एन मीन्स नंबर ऑफ एलिमेंट्स. टू रहा तो टू फोल्ड रोटेशन, थ्री रहा तो थ्री फोल्ड रोटेशन. अब रोटेशन के साथ साथ अगर इन्वर्शन भी रहा तो लेटर कौन सा देते हैं, सी ही देंगे, बट एन के बाद आई लिख देते हैं. एन मीन्स सी, एन मीन्स रोटेशन, बट आई मीन्स इन्वर्शन. सो रोटेशन और इन्वर्शन अगर एक साथ हुआ, रोटेशन और इन्वर्शन सिमेट्री एलिमेंट्स एक साथ एग्जिस्ट करती है तो हम डिनोट कर कैसे करते हैं Schoenflies नोटेशन में, सी एन आई. ओके, फिर सी एन वी का मतलब क्या होता है, सी एन मतलब रोटेशन, ओके, नंबर ऑफ सिमेट्री एलिमेंट्स, बट वी मीन्स वर्टिकल मिरर प्लेन पैरेलल टू द एक्सिस. वी मीन्स पैरेलल, सबस्क्रिप्ट वी मतलब क्या होता है, वर्टिकल मिरर प्लेन, एंड दैट इज पैरेलल टू एक्सिस. सो दिस नोटेशन मीन्स रोटेशन अलॉन्ग विथ वन प्लेन, वी मीन्स वर्टिकल प्लेन दैट इज पैरेलल टू द एक्सिस. ओके, फिर और एक सिंबल है सी सबस्क्रिप्ट एन एंड एच. सी एन मीन लो रोटेशन, बट एच मीन्स हॉरिजोंटल प्लेन, हॉरिजोंटल मिरर प्लेन, दैट इज द रिफ्लेक्शन सिमेट्री इज ऑल्सो एग्जिस्ट. सी एन मीन्स रोटेशन एज वेल एज रिफ्लेक्शन, एच हॉरिजोंटल मिरर प्लेन, एच मीन्स नॉर्मल टू द एक्सिस. ओके, हॉरिजॉन्टल मिरर प्लेन मतलब नॉर्मल टू द एक्सिस, वर्टिकल मिरर प्लेन मतलब पैरेलल टू द एक्सिस. तो Schoenflies नोटेशन में याद रखना है V मतलब वर्टिकल प्लेन, H मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन, V मतलब पैरेलल टू द रोटेशन एक्सिस, H मतलब नॉर्मल टू द रोटेशन एक्सिस. तो ये Schoenflies नोटेशन है. ये तो हो गया लेटर C के बारे में, ये लेटर C इज रिलेटेड टू द Schoenflies नोटेशन, एज वेल एज लेटर D इज ऑल्सो रिलेटेड टू द Schoenflies नोटेशन. तो D का मीनिंग क्या होता है, डी का मीनिंग होता है पॉइंट ग्रुप कंटेनिंग सिमेट्री एक्सिस. अगर सिर्फ सिमेट्री एक्सिस है पॉइंट ग्रुप को तो हम डी से डोनोट करते हैं. डी एन का मतलब क्या होता है,
dn का मतलब होता है नंबर ऑफ टू फोल्ड एक्सिस परपेंडिकुलर टू cn. ओके, रोटेशन एक्सिस से अगर नंबर ऑफ टू फोल्ड एक्सिस परपेंडिकुलर है cn से तो dn से डिनोट करते हैं. dnd मतलब फिर से नंबर ऑफ टू फोल्ड एक्सिस परपेंडिकुलर टू रोटेशन एक्सिस बट d, स्मॉल d मींस डायगोनल प्लेन. इफ सपोज डायगोनल रिफ्लेक्शन प्लेन इज देयर देन वी कैन डिनोट दिस पॉइंट ग्रुप्स बाय dnd. ओके, dn मींस नंबर ऑफ टू फोल्ड एक्सिस परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस, cn मींस रोटेशन. ओके, बट स्मॉल d मींस डायगोनल रिफ्लेक्शन प्लेन और स्मॉल h मींस हॉरिजॉन्टल मिरर प्लेन एंड dn इज अगेन नंबर ऑफ टू फोल्ड एक्सिस परपेंडिकुलर टू द cn. और सिर्फ एक कैपिटल s सिंबल भी हम डिनोट करते हैं रोटो रिफ्लेक्शन या रोटो इन्वर्शन एक्सिस बोलते हैं. और स्मॉल कैपिटल s मतलब रोटेशन और इन्वर्शन सिमेट्री एग्जैक्ट एक साथ एग्जिस्ट कर रही है तो हम स्मॉल कैपिटल s से भी डिनोट करते हैं. इफ रोटेशन और रिफ्लेक्शन या फिर रोटेशन और इन्वर्शन सिमेट्री एग्जैक्ट एक साथ एग्जिस्ट करती है तो उसको कैपिटल s से डिनोट करते हैं. सो दीज आर दी शॉनफ्लाइस नोटेशन. ये ओल्ड नोटेशन है और इजी नोटेशन कौन से है, हर्मन मैगन नोटेशन, वो इजी नोटेशन है इसलिए अभी हम जनरली वही यूज करते हैं, उसको HM बोलते हैं. HM नोटेशन हम सिंपली यूज करते हैं, HM नोटेशन इंटरनेशनली यूज होते हैं, दैट इज इजी नोटेशन. एंड और शॉनफ्लाइस नोटेशन हम ज्यादा यूज नहीं करते, दे आर ट्रेडिशनल नोटेशन बट केमिस्ट्री पीपल दे आर यूजिंग दिट शॉनफ्लाइस नोटेशन. तो शॉनफ्लाइस नोटेशन में दो लेटर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, सी और डी. सी मतलब सिर्फ रोटेशन एग्जिस्ट करता है, डी मतलब रोटेशन प्लस रिफ्लेक्शन भी है. और कौन कौन से प्लेन है, एच मतलब स्मॉल एच मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन, स्मॉल वी मतलब वर्टिकल प्लेन, डी मतलब डायगोनल प्लेन. ये सब हर लेटर और हर सबस्क्रिप्ट के एक एक मीनिंग है. तो हम अभी देखेंगे, वी विल सी 32 पॉइंट ग्रुप्स, उसमें HM नोटेशन कैसे देते हैं और H और शॉनफ्लाइस नोटेशन कैसे डिनोट करते हैं वो देखेंगे. वी विल सी 32 पॉइंट ग्रुप्स इन बोथ नोटेशंस, HM नोटेशन एज वेल एज शॉनफ्लाइस नोटेशन. तो कैसे है, ओके, तो 3D पॉइंट ग्रुप्स में देयर आर 32 पॉइंट ग्रुप्स इन 3D और 7 क्रिस्टल सिस्टम होते हैं, ट्राइक्लिनिक, मोनोक्लिनिक, ऑर्थोरोम्बक, टेट्रागोनल, क्यूबिक, ट्राइगोनल, ऐसे 7 क्रिस्टल सिस्टम है. ट्राइक्लिनिक से शुरुआत करेंगे. सो देयर आर 32 पॉइंट ग्रुप्स इन 3 डायमेंशनल. तो ट्राइक्लिनिक में कितने पॉइंट ग्रुप्स होते हैं, दो पॉइंट ग्रुप्स, 1 और 1 बार. अब एक चीज मैं बता रहा हूं, एक ध्यान देना, ठीक है, जस्ट लुक एट ट्राइक्लिनिक 1 फोल्ड सिमेट्री, मोनोक्लिनिक 2 फोल्ड, ऑर्थोरोम्बिक भी 2 फोल्ड है. देखो सब में 2-2 नंबर एग्जिस्ट है, ट्राइक्लिनिक में 1-1 नंबर एग्जिस्ट है 1 फोल्ड. मोनोक्लिनिक से शुरुआत करोगे तो 2-2 नंबर यहां पे एग्जिस्ट है, यहां तक ऑर्थोरोम्बिक तक 2-2, फिर यहां पे 4-4 एग्जिस्ट करता है, ठीक है, ये बताऊंगा. ये देखो 4-4-4-4-4, टेट्रागोनल तक 4-4-4, ट्राइगोनल तक 3-3-3-3-3-3, हेक्सागोनल में 6-6-6-6-6, ओके 6-6-6-6-6, हेक्सागोनल यहां एंड हो गया, ओके. और क्यूबिक में मिक्सचर 2-3-4 दोनों. तो अब याद रखना है कैसे हम इसको क्लासिफाई करके कैसे याद रखेंगे कि कौन सा क्रिस्टल सिस्टम कौन से पॉइंट ग्रुप में आता है, ठीक है. तो क्यूबिक इज द मिक्सचर ऑफ 2, 3 and 4 fold सिमेट्री. ये देखो क्यूबिक में कितना है, 1, 2, 3, 4, 5, 5 पॉइंट ग्रुप्स आर देयर इन क्यूबिक, ओके, 5 पॉइंट ग्रुप्स आर देयर इन क्यूबिक, 1, 2, 3, 4, 5. और 5 के 5 कौन से कॉम्बिनेशन से बने हैं, 2 fold, 3 fold और 4 fold के कॉम्बिनेशन से बने हैं. हेक्सागोनल देखो, हेक्सागोनल सिमेट्री में सिर्फ तुम्हें लेटर 6 नजर आ रहा है, यू कैन सी ओनली द लेटर 6, 6, 6, 6, 6, या 2, 2 भी है कॉम्बिनेशन में, लेकिन 6 इज कॉमन. इस मींस दैट हेक्सागोनल क्रिस्टल स्ट्रक्चर एग्जिस्ट इन विच, एग्जिस्ट इन 6 fold सिमेट्री. तो हेक्सागोनल जो है 6 fold सिमेट्री में होता है, 6, 6, 6, 6, 6, ओके. और यहां पे देखोगे, फिर देखो यहां पे हेक्सागोनल 6, ओके. अब रोम्बोहेड्रल है, ट्राइगोनल में 3, 3, 3, 3 नजर आ रहा है मैक्सिमम जगह, 3, 3, 3, 3, 3. इस मींस ट्राइगोनल हैज 3 fold एक्सिस और 3 fold रोटेशन सिमेट्री, 3 fold. टेट्रागोनल में देखोगे 4, 4, 4, 4, 4, 4 नजर आ रहा है, मतलब टेट्रागोनल में मैक्सिमम जो होता है 4 fold सिमेट्री, देखो यहां तक टेट्रागोनल. और ऑर्थोरोम्बिक और मोनोक्लिनिक में 2, 2, 2, 2, 2, यहां 3, 4 नजर नहीं आ रहा है, और ट्राइक्लिनिक में 1, 1, ओके. तो इस तरीके से याद रखना है, शुरुआत होगी ट्राइक्लिनिक से. सो इन ट्राइक्लिनिक देयर आर 2 पॉइंट ग्रुप्स, 1 इज 1 एंड 1 बार,
ओके, वन का मीनिंग मैंने बताया था, वन का मीनिंग क्या होता है, देयर इज नो रोटेशन एंड नो रिफ्लेक्शन सिमेट्री, ओनली वन फोल्ड रोटेशन, दैट इज नॉट ऑन, दैट इज ऑल्सो नॉट अ प्रॉपर रोटेशन, दैट इज वन फोल्ड. तो इसको हम डिनोट करते सीवन से, शॉन फ्लाइज में सीवन से डिनोट करते ट्रैक क्लिनिक के वन स्पेस वन पॉइंट ग्रुप को, एच एम में हरमन मॉयगन सिंबॉल में वन से, ट्रैक क्लिनिक का सेकेंड पॉइंट ग्रुप वन बार, वन बार मीन्स रोटेशन प्लस इन्वर्शन, बार में वन फोल्ड रोटेशन प्लस इन्वर्शन, तो रोटेशन इज फॉलोड बाय इन्वर्शन. ओके, सो वन बार का मीनिंग क्या हुआ, रोटेशन फॉलोड बाय इन्वर्शन. इसलिए देखो रोटेशन और इन्वर्शन एक साथ एग्जिस्ट करता है तो उसको हम एस से भी डिनोट करते हैं, मैंने बताया था एस टू. ओके, उसी को हम सी आई भी बोलते हैं, सी आई, आई मतलब इन्वर्शन और वन है इसलिए सी वन आई, वन को लिखने की जरूरत नहीं है, इसलिए सी वन आई मतलब रोटेशन फॉलोड बाय इन्वर्शन, शॉन फ्लाइज नोटेशन में C मतलब रोटेशन, वन आए, उसी को हम S2 भी बोलते हैं बिकॉज रोटेशन और इन्वर्शन का कॉम्बिनेशन है, इसलिए कैपिटल S लेटर भी हम यूज करते हैं. तो ये वन वन हो गया, सो वन फोल्ड सिमेट्री में ट्राइक्लिनिक में रहेगी. अब मोनोक्लिनिक पे आओ, मोनोक्लिनिक में कितने स्पेस ग्रुप है, वन टू थ्री, सॉरी पॉइंट ग्रुप्स कितने हैं मोनोक्लिनिक में, देयर आर थ्री पॉइंट ग्रुप्स इन मोनोक्लिनिक, वन टू थ्री, एंड सी दैट ओनली टू फोल्ड रोटेशन आर देयर, टू फोल्ड एक्सिस इज देयर, थ्री फोल्ड फोर फोल्ड वगैरह नहीं है. सो मोनोक्लिनिक में टू मीन्स टू फोल्ड एक्सिस, नो रिफ्लेक्शन, एम मीन्स ओनली वन वन मिरर प्लेन, नो रोटेशन, टू स्लैश एम, टू मीन्स रोटेशन, स्लैश मीन्स एम, मिरर प्लेन इज परपेंडिकुलर टू द रोटेशन, स्लैश का मीनिंग परपेंडिकुलर, मिरर प्लेन इज परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस. तो इस तरीके से मोनोक्लिनिक में तीन पॉइंट ग्रुप्स होते हैं, टू एम ट्वाइस स्लैश एम, टू मीन्स ओनली टू फोल्ड रोटेशन और टू फोल्ड एक्सिस और टू फोल्ड रोटेशन, एम मीन्स ओनली मिरर वन मिरर प्लेन, यहाँ पे रोटेशन प्लस रिफ्लेक्शन मीन्स टू फोल्ड रोटेशन, स्लैश एम मीन्स मिरर प्लेन परपेंडिकुलर टू द टू फोल्ड रोटेशन. और इसी को शॉन फ्लाइज नोटेशन में टू को कैसे लिखते हैं, सी टू, एम को कितने कैसे लिखते हैं, सी एस, और ट्वाइस स्लैश एम को कैसे लिखते हैं, सी ट्वाइस एच, एच मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन, दैट इज परपेंडिकुलर प्लेन. ओके, स्लैश एम की जगह शॉन फ्लाइज नोटेशन में H लिखते हैं हम, H मीन्स हॉरिजॉन्टल प्लेन, 2 मतलब टू फोल्ड रोटेशन, तो C2H, इसलिए दोनों सिंबल एकमेक से रिलेटेड है. बस तुमको अंडरस्टैंडिंग करने के लिए यहां सिम नोटेशंस अलग है, लेटर अलग है, लेकिन मीनिंग देखो, यहां पे 2 टू फोल्ड, तो यहां पे C2 टू फोल्ड, यहां स्लैश M परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस, तो यहां H मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन, दैट इज परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस. तो इस तरीके से मोनोक्लिनिक में ये तीन तीन पॉइंट ग्रुप्स होते हैं. नाउ सी द ऑर्थोरोम्बिक, there are 1, 2, 3 point groups, triple 2, 2 mm और MMM. Okay, तो इसका triple 2 मतलब 2 fold rotation, ये 2 fold rotation, और 2 fold rotation के कितने, 3, 3 axis, 1 2 fold rotation, 2 2 fold rotation, 3, तो 3 axis है 2 fold rotation, there are 3 axis of 2 fold rotation, it means there are 3 2 fold axis, 2, 2, 2, along x, along y, along z, 2, 2, 2. तो थ्री फोल्ड एक्सिस, सॉरी टू फोल्ड एक्सिस, बट देयर आर थ्री नंबर ऑफ टू फोल्ड एक्सिस, तो कितने कितने टू फोल्ड एक्सिस है, तीन, टू, इसलिए दो तीन बार दो दो लिखा है, दो दो दो, टू टू टू, दिस इज टू फोल्ड एक्सिस अलॉन्ग एक्स डायरेक्शन, दिस इज टू फोल्ड एक्सिस अलॉन्ग वाई डायरेक्शन, दिस इज टू फोल्ड एक्सिस अलॉन्ग जेड डायरेक्शन, इट मीन्स टू फोल्ड रोटेशन, देयर आर थ्री नंबर ऑफ टू फोल्ड रोटेशन एक्सिस, टू टू टू, और डिनोट कैसे करते हैं, डी टू, डी टू मतलब कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन डी टू मतलब देयर आर थ्री कॉम्बिनेशन ऑफ टू फोल्ड एक्सिस. ओके, नाउ टू एम एम, टू एम एम मीन्स टू मीन्स टू फोल्ड रोटेशन, एम मीन्स देयर आर टू मिरर प्लेन्स एंड बोथ आर पैरेलल टू ईच अदर, पैरेलल मतलब वर्टिकल, देखो सी टू रोटेशन और वी मतलब वर्टिकल प्लेन, वर्टिकल प्लेन मतलब पैरेलल प्लेन, तो दीज एम एम प्लेन्स आर parallel to each other. Okay, so 2MM, two fold rotation and two mirror planes. तीसरा देखो MMM, यहाँ पे rotation नहीं है, यहाँ पे तीन mirror planes है, MMM, there are three mirror planes, two are parallel, one is perpendicular. Okay, so denote कैसे करेंगे, D2 से, okay, two parallel planes and H, horizontal plane, ठीक है, horizontal plane means perpendicular plane. So दो parallel plane और एक perpendicular plane, MMM, ठीक है. So, इसको डिनोट करते हैं डी टू एच से. अब देखो टेट्रागोनल में बताया था फोर फोल्ड रोटेशन इज देयर, फोर फोल्ड एक्सिस इज देयर फॉर टेट्रागोनल. ओके, तो टेट्रागोनल में कितने पॉइंट ग्रुप्स है, फोर, फोर फोल्ड एक्सिस, फोर ओनली रोटेशन इज देयर, फोर फोल्ड एक्सिस, फोर फोल्ड रोटेशन, नो
नो रिफ्लेक्शन इज देयर, नो रिफ्लेक्शन प्लेन इज देयर. एम है क्या यहाँ पे? नहीं. तो यार रिफ्लेक्शन सिमेट्री नहीं है इस पॉइंट ग्रुप में. फोर, नाइन नंबर का पॉइंट ग्रुप है. फोर, फोर मीन्स फोर फोल्ड एक्सिस और फोर फोल्ड रोटेशन. ओके, उसको डिनोट कैसे करेंगे शॉन फ्लाइज में? सी फोर, मतलब फोर फोल्ड रोटेशन. अब देखो, फोर फोल्ड रोटेशन फॉलोड बाय द इन्वर्शन. बार मतलब इन्वर्शन. फोर फोल्ड रोटेशन फॉलोड बाय द इन्वर्शन. तो जब भी रोटेशन फॉलोड बाय द इन्वर्शन रहा तो सिंबल एस से डिनोट करते हैं. और नीचे फोर लिख रहा हूं, ये फोर है इसलिए नीचे फोर. ठीक है, या ये देखो एस फोर, फोर फोल्ड रोटेशन फॉलोड बाय द इन्वर्शन. एस फोर टेट्रागोनल. ओके, फोर फोल्ड टेट्रागोनल में ये हो गए दो पॉइंट, एक फोर और फोर बार. ओके, इसमें रिफ्लेक्शन नहीं है. इसमें एम दिख रहा है क्या? नहीं. फोर मीन्स फोर फोल्ड रोटेशन सी फोर, फोर मीन्स फोर फोल्ड रोटेशन फॉलोड बाय द इन्वर्शन. तो एस फोर, ये हो गया टेट्रागोनल. आगे देखेंगे फिर से. टेट्रागोनल में तीसरा होता है फोर टू टू. सो देर आर थ्री रोटेशन एक्सिस. वन इज फोर फोल्ड एक्सिस, टू फोल्ड एक्सिस, टू फोल्ड एक्सिस. मीन्स वन इज फोर फोल्ड एक्सिस अलॉन्ग एक्स डायरेक्शन, टू फोल्ड एक्सिस अलॉन्ग वाई डायरेक्शन, टू फोल्ड एक्सिस अलॉन्ग जेड डायरेक्शन. तो फोर टू टू. तो देर आर ओनली रोटेशन एक्सिस. मिरर प्लेन नहीं है, रिफ्लेक्शन नहीं है, ओनली रोटेशन. तो ये पॉइंट ग्रुप्स में फोर टू टू ओनली रोटेशन एक्सिस आर देयर. फोर फोल्ड एक्सिस, टू फोल्ड एक्सिस एंड टू फोल्ड एक्सिस. इट मीन्स फोर फोल्ड रोटेशन, टू फोल्ड रोटेशन, टू फोल्ड रोटेशन. ओके, देयर आर थ्री रोटेशन एक्सिस, फोर फोल्ड, टू फोल्ड, टू फोल्ड. और उसको शॉन फ्लाइज में कैसे डिनोट करते हैं? डी फोर, फोर फोल्ड एक्सिस. क्या ये जो पहला सिंबल है फोर ले लिया और डी से डिनोट किया क्योंकि मिक्सचर है. ओके, नाउ 12 नंबर फोर एम एम. इट मीन्स फोर फोल्ड एक्सिस एंड टू मिरर प्लेन्स आर पैरेलल टू ईच अदर. टू मिरर प्लेन्स आर देयर, इट मीन्स रिफ्लेक्शन सिमेट्री इज ऑल्सो देयर. एंड फोर मीन्स फोर फोल्ड रोटेशन एक्सिस, फोर फोल्ड रोटेशन एक्सिस एंड टू मिरर प्लेन्स. तो उसको कैसे डिनोट करते हैं शॉन फ्लाइज में? सी फोर वी, वी मीन्स पैरेलल. ओके, पैरेलल प्लेन. सो एम एम आर पैरेलल प्लेन्स एंड फोर इज रोटेशन प्लेन. तो रोटेशन एंड द कॉम्बिनेशन ऑफ रिफ्लेक्शन इज देयर. फोर एम एम रोटेशन एंड टू मिरर प्लेन्स मीन्स रिफ्लेक्शन सिमेट्री. सी फोर वी. नाउ फोर बार ट्वाइस एम. ओके, फोर बार मीन्स फोर फोल्ड रोटेशन फॉलोड बाय द इनवर्शन. टू मीन्स टू फोल्ड रोटेशन और थर्ड इन थर्ड जेड एक्सिस अलॉन्ग मिरर प्लेन. ओके, तो यहाँ जो मिरर प्लेन है वो अलॉन्ग डायगोनल रहता है, इसलिए यहाँ पे देखो कैसे डी टू डी. ये टू, टू मीन्स बीच वाला टू. ओके, टू फोल्ड एक्सिस का और डी मीन्स डायगोनल प्लेन, एम प्लेन. ओके, सो फोर फोल्ड एक्सिस, इनवर्शन, टू फोल्ड एक्सिस एंड मिरर प्लेन. ये है एच एम सिम्बॉल का मीनिंग. फिर है फोर स्लैश एम टेट्रागोनल के लिए. टेट्रागोनल में मैक्सिमम फोर फोल्ड सिमेट्री मतलब फोर फोल्ड रोटेशन एक्सिस होता है, इसलिए फोर लेटर कॉमन है. टेट्रागोनल में याद रखो फोर लेटर कॉमन रहता है. फोर स्लैश एम, फोर मीन्स फोर फोल्ड रोटेशन एक्सिस, स्लैश एम मीन्स दिस मिरर प्लेन इज परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस. स्लैश एम मतलब होता है फोर फोल्ड एक्सिस, स्लैश एम मतलब दिस मिरर प्लेन इज परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस. तो यहां पे कैसे डिनोट करते हैं? सी फोर एच, एच मीन्स हॉरिजॉन्टल प्लेन परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस एंड फोर इज दिस. फिर फोर स्लैश एम एम एम. ओके, स्लैश ट्रिपल एम. फोर मीन्स फोर मीन्स फोर मीन्स क्या होता है? रोटेशन एक्सिस, फोर फोल्ड रोटेशन एक्सिस. ओके, फोर फोल्ड रोटेशन एक्सिस और फोर फोल्ड रोटेशन. ओके, स्लैश एम मतलब दीज थ्री प्लेन्स आर पैरेलल टू ईच अदर बट दीज थ्री प्लेन्स आर परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस. आपस में ये तीनों एम जो है पैरेलल है बट स्लैश होने के कारण ये तीनों प्लेन का डायरेक्शन परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस है. तो फोर स्लैश एम एम एम, इसी को हम शॉन फ्लाइज नोटेशन में डी फोर एच बोलते हैं. एच मीन्स पैरेलल, एच मीन्स परपेंडिकुलर प्लेन्स. ओके, सो ये स्लैश का डायरेक्शन है इसलिए परपेंडिकुलर. ये तो हो गया टेट्रागोनल. तो टेट्रागोनल में याद रखना है फोर फोर फोल्ड रोटेशन कॉमन होता है फोर. अब हम आगे ट्रायगोनल पे, दैट इज रोम्बोइड्रल. तो रोम्बोइड्रल में कितने पॉइंट ग्रुप्स होते हैं? वन टू थ्री फोर फाइव. फाइव पॉइंट ग्रुप्स आर इन रोम्बोइड्रल सिस्टम एंड फाइव पॉइंट ग्रुप्स द कॉमन इज थ्री. थ्री फोल्ड रोटेशन इज कॉमन, थ्री फोल्ड रोटेशन इज कॉमन फॉर ट्रायगोनल स्ट्रक्चर. ओके, तो थ्री मीन्स थ्री फोल्ड रोटेशन, इसलिए सी थ्री इजी. थ्री टू मीन्स वन थ्री फोल्ड रोटेशन एंड अदर इज टू फोल्ड रोटेशन. थ्री टू इसलिए डी आया, कॉम्बिनेशन आया इसलिए डी डी थ्री. थ्री फोल्ड रोटेशन एंड टू फोल्ड रोटेशन, तो दो रोटेशन एक्सिस है थ्री फोल्ड एंड टू फोल्ड. और यहां पे थ्री फोल्ड रोटेशन विथ रिफ्लेक्शन, दैट इज वन मिरर प्लेन. मिरर प्लेन भी है और थ्री फोल्ड रोटेशन भी है, इसलिए सी थ्री वी. बट दिस मिरर प्लेन इज नथिंग, दिस मिरर प्लेन इज पैरेलल, तो दैट्स वाई सी
3V. Okay, C3V. अब देखो, threefold followed by the inversion. Threefold rotation, bar मतलब inversion. तो inversion और rotation एक साथ रहा तो कैसे denote करते हैं? C3I. C3 मतलब rotation और I मतलब inversion. या फिर directly S6 भी लिखेंगे इसको. Rotation, rotation और inversion, roto reflection या rotation inversion एक साथ रहा तो S भी लिखते हैं. और simply C3I. C3 मतलब rotation, threefold rotation, I मतलब inversion. तो थ्रीफोल्ड रोटेशन और बार मतलब इन्वर्शन, रोटेशन फॉलोड बाय द इन्वर्शन. 20वां पॉइंट ग्रुप क्या है? बार 3M, दैट इज रिलेटेड टू द ट्रायगोनल, अगेन रोम्बोइड्रल. बार 3 मतलब रोटेशन फॉलोड बाय द इन्वर्शन. M इज द पैरेलल मिरर प्लेन, यहां पे लेकिन ये डायगोनली होगा, तो बार 3M. ठीक है, रोटेशन फॉलोड बाय द इन्वर्शन एंड 1 मिरर प्लेन, मतलब रिफ्लेक्शन, रोटेशन और इन्वर्शन, ये तीनों है इसमें. 3 मतलब रोटेशन, थ्री फोल्ड रोटेशन. बार मतलब इनवर्शन. एम मिरर प्लेन मतलब रिफ्लेक्शन. तो तीनों सिमेट्री एग्जिस्ट करती है 20 नंबर के पॉइंट ग्रुप में. ऐसे बहुत सारे पॉइंट ग्रुप है जिसमें तीनों सिमेट्री एग्जिस्ट करती है, रोटेशन, इनवर्शन एंड रिफ्लेक्शन, दैट इज मिरर प्लेन. सो इसको डिनोट कैसे करते हैं? डी, ये 3 और डी मतलब डायगोनल प्लेन. दिस मिरर प्लेन इज अलोंग द डायगोनल. तो ये हो गया ट्राइगोनल से रिलेटेड पॉइंट ग्रुप. तो देयर आर 1, 2, 3, 4, 5 पॉइंट ग्रुप्स इन ट्राइगोनल स्ट्रक्चर. ओके, ये इतना सारे हर पॉइंट ग्रुप्स कोई एक्सप्लेन नहीं करता है. मैं अभी इजीली एक एक सिंबल्स के बारे में बता रहा हूं. अगर फिर भी नहीं समझ में आया तो ये बहुत सारे इंटरनेशनल क्रिस्टलोग्राफी पॉइंट ग्रुप्स मिल जाएगा गूगल पे, बुक्स मिल जाएगी इंटरनेशनल पॉइंट ग्रुप्स के सिंबल को कैसे रीड करते हैं. तो अगर यहां पर नहीं समझ में आया तो वो बुक भी पढ़ सकते हो. ठीक है, सो नेक्स्ट इज हेक्सागोनल क्रिस्टल लैटिस. इसमें कौन कौन से पॉइंट ग्रुप? मैंने बोला हेक्सागोनल में 6 फोल्ड रोटेशन कॉमन होता है. तो 6 फोल्ड रोटेशन कॉमन होता है, तो ये 6 मतलब 6 फोल्ड रोटेशन, उसको हम डिनोट करते हैं C6, शॉन फ्लाइस नोटेशन में. 6 मीन 6 फोल्ड, ओनली रोटेशन इज देयर, नो रिफ्लेक्शन. ओके, अभी लास्ट टेबल देखते हैं. 6 बार मतलब रोटेशन, 6 फोल्ड रोटेशन फॉलोड बाय द इन्वर्शन. 6 बार है, ये भी हेक्सागोनल का पॉइंट ग्रुप है. तो इसको हम डिनोट कैसे करते हैं? C3H. ओके, सॉरी यहां पे 3 नहीं, यहां 6 होना चाहिए. 6 भी कर सकते हैं या 3 भी, 3 बताओ, बिकॉज 6 इज द मल्टीपल ऑफ 3, सो 3H भी करते हैं. और यहां पे इन्वर्शन, यहां पे 3H में डिनोट करेंगे C3H. और S3 मतलब रोटेशन फॉलोड बाय द इन्वर्शन, दैट्स वाई इट इज डिनोटेड बाय S3. ओके, नेक्स्ट इज 23, 6, 2, 2. देयर आर 3 रोटेशन एक्सिस, 6 फोल्ड रोटेशन, 2 फोल्ड रोटेशन, 2 फोल्ड रोटेशन, 3 रोटेशन एक्सिस आर देयर, दैट्स वाई देयर इज द कॉम्बिनेशन ऑफ रोटेशन एक्सिस, दैट्स वाई D6, 6 फोल्ड रोटेशन, 6, 2, 2. ओके, 3 रोटेशन एक्सिस आर देयर, 6 फोल्ड रोटेशन, 2 फोल्ड रोटेशन, 2 फोल्ड, 6 फोल्ड रोटेशन अलॉन्ग एक्स डायरेक्शन, 2 फोल्ड रोटेशन अलॉन्ग वाई डायरेक्शन एंड 2 फोल्ड रोटेशन अलॉन्ग जेड डायरेक्शन. फिर 6mm, 6 फोल्ड रोटेशन अलॉन्ग विथ 2 मिरर प्लेन्स पैरेलल टू ईच अदर. 6 फोल्ड रोटेशन, 2 मिरर प्लेन पैरेलल टू, इट मींस दैट रोटेशन एंड रिफ्लेक्शन सिमेट्री इज देयर, 1 रोटेशन एक्सिस एंड 2 मिरर प्लेन्स. तो उसी को हम बोलते हैं C6, मतलब 6 फोल्ड रोटेशन एंड 2 मिरर प्लेन्स आर पैरेलल टू ईच अदर, दैट्स व्हाई वर्टिकल V. ओके, अब यहां पे देखो 6 बार M2, तो रोटेशन फॉलोड बाय द इनवर्शन, 1 मिरर प्लेन एंड जेड एक्सिस का अलॉन्ग अगेन 2 फोल्ड रोटेशन. सो यहां 2 रोटेशन एक्सिस है, एक इन्वर्शन है और एक मिरर प्लेन है. 6 बार M2, उसी को हम डिनोट करते हैं कॉम्बिनेशन है. तो इसलिए D3H मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन होता है. ठीक है, हॉरिजॉन्टल प्लेन, दैट इज द परपेंडिकुलर प्लेन, 6 बार M2. अब फिर से 26 देखेंगे. 6/M, 6 मीन्स 6 फोल्ड रोटेशन, स्लैश एम मीन्स एम इज परपेंडिकुलर प्लेन टू द 6 फोल्ड रोटेशन. सो C6 मतलब रोटेशन, H मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन परपेंडिकुलर टू द रोटेशन एक्सिस. फिर देखो 6/MMM, 6 मीन्स रोटेशन एक्सिस, 6 फोल्ड रोटेशन, स्लैश M मतलब देयर आर 3 मिरर प्लेन्स, बोथ आर द पैरेलल टू इच अदर बट दे आर परपेंडिकुलर टू द 6 फोल्ड रोटेशन. स्लैश है इसलिए पर दिए, तीनों प्लेन परपेंडिकुलर है 6 फोल्ड रोटेशन के बट आपस में पैरेलल है, 6/MMM. तो ये कॉम्बिनेशन है, इसलिए डी 6 मतलब ये 6 फोल्ड रोटेशन और H मतलब परपेंडिकुलर प्लेन है ये तीनों 6 फोल्ड रोटेशन एक्सिस के. तो ये हो गया हेक्सागोनल रिलेटेड पॉइंट ग्रुप्स. ओके,
नाउ वी विल सी क्यूबिक. तो क्यूबिक में जो पॉइंट ग्रुप्स के जो शॉनफ्लाइज नोटेशन है वो बहुत अलग होते हैं, ना सी है ना डी है, यहाँ पे टी और ओ है. टी मतलब होता है टेट्राहेड्रल, ओ मतलब होता है ऑक्टाहेड्रल. ओके, टी डी मतलब होता है डायगोनल प्लेन है टेट्राहेड्रल के साथ, टी एच मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन है टेट्राहेड्रल के साथ, ओ एच मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन है ऑक्टाहेड्रल के साथ. ऑक्टाहेड्रल और टेट्राहेड्रल क्या होता है? टेट्राहेड्रल मतलब एक एटम जिसके सराउंड में चार एटम प्रेजेंट होते हैं, उसका कोऑर्डिनेशन नंबर चार होता है, उसको टेट्राहेड्रल बोलते हैं, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री. ओके, ऑक्टाहेड्रल मतलब एक एटम उसके सराउंड्स में छह एटम्स होते हैं तो उसको ऑक्टाहेड्रल सिमेट्री बोलते हैं. ये सिर्फ क्यूबिक में एग्जिस्ट करते हैं इसलिए इसके सिंबल टी ओ टी ओ टी ओ दिए हैं. और डी मतलब डायगोनल प्लेन, एच मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन, शॉनफ्लाइज नोटेशन. ठीक है, तो 28 नंबर का जो पॉइंट ग्रुप है टू थ्री, टू फोल्ड रोटेशन एंड थ्री फोल्ड रोटेशन. सो टू फोल्ड एंड थ्री फोल्ड रोटेशन को हम टेट्राहेड्रल सिंबल से डिनोट करते हैं क्यूबिक में टी. फोर थ्री टू, फोर फोल्ड रोटेशन. यहां पे देखो क्यूबिक में सारे रोटेशन का मिक्सचर है, टू थ्री फोर सबका मिक्सचर है. फोर थ्री टू, फोर फोल्ड रोटेशन, थ्री फोल्ड रोटेशन, टू फोल्ड रोटेशन, फोर फोल्ड रोटेशन एक्सिस, थ्री फोल्ड रोटेशन एक्सिस, टू फोल्ड रोटेशन एक्सिस, उसको हम ऑक्टाहेड्रल बोलते हैं और ऑक्टाहेड्रल के सिंबल से शॉनफ्लाइज में डिनोट करते हैं. फिर फोर बार, फोर फोल्ड रोटेशन फॉलोड बाय द इनवर्शन, थ्री थ्री फोल्ड रोटेशन एंड वन मिरर प्लेन. दिस मिरर प्लेन अलोंग द डायगोनल, दैट्स वाई दिस इज द टेट्राहेड्रल एंड डायगोनल प्लेन. एम थ्री, वन मिरर प्लेन एंड वन रोटेशन एक्सिस. ओके, सो टी एच, सो दिस मिरर प्लेन इज परपेंडिकुलर टू दैट रोटेशन एक्सिस, दैट्स वाई एम थ्री टी एच. एंड लास्ट वन इज एम थ्री एम, वन मिरर प्लेन अलोंग एक्स डायरेक्शन, थ्री फोल्ड एक्सिस अलॉन्ग वाई डायरेक्शन एंड अनदर मिरर प्लेन अलॉन्ग जेड डायरेक्शन, बट दीज बोथ द मिरर प्लेन्स आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर, दैट्स वाई एम थ्री एम, बीच में रोटेशन है. ओके, एम थ्री एम. तो इस तरीके से क्यूबिक में कितने 1, 2, 3, 4, 5 पॉइंट्स ग्रुप्स होते हैं. तो इस तरीके से मैंने 32 पॉइंट ग्रुप्स बताया. ठीक है, और 32 पॉइंट ग्रुप्स के मीनिंग खास करके एचएम सिंबल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एचएम सिंबल्स याद रखना है. सिलेबस में एचएम सिंबल्स है, शॉनफ्लाइज नोटेशन नहीं दिखे मुझे, तो एचएम सिंबल्स याद रखना है. एचएम सिंबल्स आर इंटरनेशनल सिंबल्स, और जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में इनके मीनिंग भी आ सकते हैं, या फिर ऐसे भी आ सकते हैं कि हाउ मेनी पॉइंट ग्रुप्स इन मोनोक्लिनिक, हाउ मेनी पॉइंट ग्रुप्स एग्जिस्ट इन ऑर्थोरोम्बिक. तो याद रखना है 1, 2, 3 आर एग्जिस्ट इन ऑर्थोरोम्बिक. मोनोक्लिनिक में 1, 2, 3 सबसे ज्यादा पॉइंट ग्रुप कौन से सिस्टम में एग्जिस्ट करते हैं, ये भी याद रखना है. ठीक है, सबसे ज्यादा पॉइंट ग्रुप्स हेक्सागोनल में एग्जिस्ट करते हैं. ठीक है, तो नंबर ऑफ पॉइंट ग्रुप्स आर मोर देन इन हेक्सागोनल क्रिस्टल सिस्टम. और शॉनफ्लाइज नोटेशन में जो हमने सी पढ़ा और एस पढ़ा, सी का मीनिंग होता है उस भाषा में, स्पैनिश भाषा शायद, सी का मीनिंग होता है साइक्लिश मतलब एक्सिस ऑफ रोटेशन, एस का मीनिंग होता है मिरर एक्सिस मतलब रोटेशन इन रिफ्लेक्शन और रोटेशन इनवर्शन एक्सिस. ओके, जो ये सी और एस शॉनफ्लाइज नोटेशन में हमने जो सिम्बॉल्स देखे. ठीक है, तो इस तरीके से हमने पॉइंट ग्रुप्स देखा टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल में क्या होते हैं. देयर आर 10 डिफरेंट पॉइंट ग्रुप्स इन टू डायमेंशनल एंड देयर आर 32 पॉइंट ग्रुप्स इन थ्री डायमेंशनल. हर एक सिंबल का मीनिंग देखा. एचएम नोटेशन याद रखना है, शॉनफ्लाइज नोटेशन का उतना ज़रूरत नहीं है, फिर भी शॉनफ्लाइज नोटेशन में जो सी सिंबल है उससे कॉमन रिलेटेड टर्म्स है, C2, C2V, C2H, इस तरीके से टर्म्स याद रखने हैं. ठीक है, सो इस तरीके से हमने आज पॉइंट ग्रुप्स के बारे में पढ़ा. इस पर कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हो. Is there any question related to the point groups and their notations? कुछ कुछ notations confusion है, क्योंकि कुछ कुछ में slash नहीं है फिर भी perpendicular होता है, वो तो depend करता है position of letters की. अगर दो mirror plane के बीच में एक rotation वाला number present रहेगा तो दो mirror plane perpendicular रहेंगे. So notations के एक particular unique meaning तो है, लेकिन कुछ कुछ point groups में meaning बदल भी जाता है, तो वो कुछ कुछ point groups exceptions है. ठीक है, तो कई कई ब्लॉक कई कई ऑब्लिक भी नहीं है, स्लैश नहीं है, फिर भी मैं परपेंडिकुलर बोल रहा हूं क्योंकि बीच में रोटेशन वाला नंबर प्रेजेंट है. तो वैसे भी होते हैं कुछ कुछ पॉइंट ग्रुप्स, ठीक है, जिसमें रूल्स से एक्सेप्शंस वाले होते हैं. सो तो